हाय एवरीवन नमस्कार मुझे आप स्वागत करछी आज गोटे सुंदर गेम रोचे जार खाइबार प्रतियोगिता रोचे दुईटा दल आछंती दल रे लेडीज मान यहाँ होची गोटे गोटे खेल प्रियंका गोटे गोटे खेल प्रभा प्रियंका टीवी को सब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे। हाँ यही गेम रे सुंदर गिफ्ट रही जी दुई दल भर जी जितबे दुई जन प्रतियोगिता भर जी जितबे से गिफ्ट को आमर हेयर सलेक्शन रु पुरस्कृत पाइबे स्पॉन्सर बाय हेयर सलेक्शन एसएस हेयर सलेक्शन। बर्तमान कंपटीशन स्टार्ट आ एंजॉय करतु आमे भी एंजॉय करछु बहुत खुशी लागिवो। आज फर्स्ट टाइम में को जिंस गुडा यूट्यूब रे हम करछु बहुत प्रयास करछु हम टीम टोटली आ बहुत खुशी लागिवो। ताको पई अछि आज फूड्स गुपचुप अछि याडे चिकेन लॉलीपॉप हल्का सैंडविच मोमो एंड कोल्ड ड्रिंक्स बहुत एवरीवन सब माने अछि। अब आपण देखंतु एंजॉय करंतु से आज खाइबे आमे कि अनेक दुखर कथा। गॉड ब्लेस यू कंटिन्यू स्टार्ट। ये जीतिला बर्तमान ये सुंदर प्रतियोगिता खेल हार जीत थाए दिज उभय उभय खुशी होती किंतु प्रियंका जीति जाइए सी हल्का सैंडविच टोटाली पोछी देछि चिकेन नाम जाई ना ये आम सरेंडर हो गले जेहेतु हल्का से देहटा जगिले
कंपटीशन टाକୁ ସେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେ ନ ଦେଇକି ଆଉ ଖୁସି ଲାଗିଲା ଯାଉ ଏଇ ଗେମ୍ରେ ଆଉ ଦି ଜଣ ବହୁତ ହାପି ଆଉ ଦି ଜଣ କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ ପ୍ରିୟଙ୍କା କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ ଯାଉ ଜିତିଛି ପ୍ରତିଯୋଗିତାରେ ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଆଉ କିଛି ସମୟ ପରେ ଆମେ ପୁରସ୍କୃତ କରିବୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦି ଜଣ ଟିକେ ହଗ୍ ହେଇଯାଆନ୍ତୁ କୁଣ୍ଡାକୁଣ୍ଡି ହେଇଯାଆନ୍ତୁ ହାତ ଟେକୁନ ହାପି गेम ओवर बर्तमान दी दल भितर जड़े जी प्रतियोगितार उन्नयन कर प्रियंका गढ़ई गिफ्ट को सेटा मु देता कि मु देवी नहीं हारी टीम देले बहुत खुशी लगे बर्तमान सी देवे निजे प्रेजेंट कर नियर ठिया हुआ ठिया दियो बहुत दुखर बहुत खाई नहीं बस दियो बड़ा ताली मारिबा जीती जाएगी बहुत रेकर्ड सृष्टि कर पिचु मिली